जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है सब भाई खैरियत से होंगे। लो जी, शौक करें दोस्तों, बहुत ही आला क्वालिटी की चीज़ है। गारंटी के साथ बच्चे शाम तक उड़ाने वाली चीज़ है। जिस भाई को बाजी वगैरह या वैसे भी आजकल बाजियों के दिन है, जिसने बाजियों की तैयारी वगैरह करनी है वो बता दे, इंशाल्लाह इसके बच्चे रख लेंगे, वो याद ही करेगा। ये इसका इकलौता का माशाल्लाह चेक करें, बहुत ही नायाब और आला क्वालिटी की चीज़ है। ये पट्टी है माशाल्लाह, मेरे घर की खुद उड़ी हुई है। इसको रोक लिया था, मुकम्मल इसकी उड़ाने नहीं ली। उसके बाद अब इसको इंशाल्लाह ब्रीड में डाला हुआ है। माशाल्लाह से बच्चे निकाले हैं, आगे बच्चे इसके उड़ा के देखेंगे। दोस्तों शो करें और कमेंट्स में लाजमी बताएं आपको कैसे लगा शो।